अपने मजदूरों की मजदूरी बेईमानी नहीं करिए। हमारे जितने बीड़ी के ये मालिकान हैं सभी मुसलमान हैं लगभग, लेकिन ये कभी सरकार द्वारा निर्धारित मजदूरी नहीं। धार्मिक लोग भी हैं मेरे बस्ती में, वो 7 लाख रुपया खर्च करके हज करने जाएंगे, लेकिन स्कूल के ज़मीन के लिए पैसा आपने प्रचार प्रसार कर दिया इतना टीवी में कि गरीबों को बड़ी आशा जग गई, बड़ी उम्मीद हो गई कि मोदी जी की सरकार से लाभ मिलेगा। लेकिन जब ये लाभ लाने जाते हैं तो वहाँ से ये मायूस लौट जाते हैं। यानी जब से मुल्क में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, तो अब जब सरकार जाने वाली है तब जा कर के इनको जो है दूसरी किस्त की राशि मिली। 9 साल में उतना पैसा छीन लिया भारत सरकार। ये 2,500 रुपये का स्टंप लाइए और उस पर एक शपथ पत्र दीजिए, जबकि ऑलरेडी पहले से सब कुछ इसी बुनियाद को लेकर के हम डीएम साहब दिखा रहे हैं कि बुनियाद कितना गरीबों का हिला दिया है वर्तमान केंद्र की सरकार। देख रहे हैं बेगूसराय खबर, हम हैं सौरभ कुमार। अभी हमारे साथ जेडीयू प्रदेश महासचिव एतेसामुल हक उर्फ लुलू अंसारी जी हैं। इनसे जानेंगे, एक मामला है जो कि ये मज़दूर के आवाज़ हैं, मज़दूर के रहनुमा भी कहे जाने वाले, क्योंकि मज़दूर की आवाज़ उठाने वाले शायद कम निकलते। सब तो अपने अपने बड़ाई करते, अपने अपने बारे में बोलते, लेकिन मज़दूर की आवाज़ कोई बनना नहीं चाहते। सबसे पहले बेगूसराय खबर में आपका स्वागत है। आप लोगों का भी बहुत बहुत आभार कि समय समय पर हमारे मज़दूरों का आपके माध्यम से भी सहयोग होता है, इसके लिए हम आप लोगों के शुक्रगुजार हैं। कल आप लोगों को हमने भेजा था, परसों भी भेजा था, और लगभग हर रोज़ हम बिहार सरकार और भारत सरकार के अधिकारियों से जाके उनसे मिलकर मज़दूरों की समस्याओं के निदान के लिए आग्रह करते रहते हैं। सर, आपने ये बताया कि कल डीएम यानी बेगूसराय के जो डीएम रोशन कुशवाहा जी हैं उनसे मिले, क्या मामला है पूरा? उनको कल हमने एक ज्ञापन दिया। मेरे गांव की एक इस्मत खातून बीड़ी मजदूर थी जो पिछले दिनों मृत्यु हो गई। उनकी मृत्यु पश्चात उनके ज़रिए जो जमानती राशि श्रम एवं रोजगार मंत्रालय भारत सरकार के बछवाड़ा यूनिट में जमा था, तो वहाँ ये नियम है कि आवास के लाभुक जो थे उनको जब दूसरी किस्त की 20,000 रुपये की मिल जाती है तब वो एफडी उनको वापस करते हैं। अब पहली किस्त की राशि मिली थी, आधा मकान बना था, अब जा कर के मैंने 9 साल के बाद दूसरी किस्त की राशि मिली। यानी जब से मुल्क में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, तो अब जब सरकार जाने वाली है तब जा कर के इनको जो है दूसरी किस्त की राशि मिली। खैर, अब इसी बीच में उनका जो है इंतकाल हो गया। उनके पति गए एफडी लाने, तो वहाँ एफडी भी नहीं दे रहे थे। बहुत ये वो सबूत के बाद उनको, जानते हैं कि भारत सरकार ने क्या लिख दिया था बिहार के श्रम कल्याण आयुक्त को कि सक्सेशन सर्टिफिकेट लेके मजदूर आएगा तब आप उनको उनकी पत्नी के ज़रिए जो जमा राशि है वो आप उसको देंगे। हमने पता किया कि तो कहीं पता नहीं लगा कि प्रखंड में, अंचल में कहीं सक्सेशन सर्टिफिकेट एसडीओ साहब के यहाँ भी नहीं। यहाँ तक के जो मैंने क्या कहते हैं कि कोर्ट में भी कहीं, अगर सिविल कोर्ट में इसको सक्सेशन सर्टिफिकेट बनवाने जाते मजदूर तो उनको 20,000 रुपया लगभग खर्च आता, कई महीनों बाद मिलता। तो वो बैठे रह गए उनके पति। इधर जब उनकी दूसरी किस्त की राशि उनको मिल गई तब जा कर के उनको हुआ कि अब मुझे चाहिए पत्नी वाला जो जमा राशि है। बछवाड़ा गए पहली मर्तबा तो लौट गए,
दूसरी मर्तबा एफिडेविट वगैरह कोर्ट एसडीओ कोर्ट से, तो हज़ारों रुपया बछवारा आने में जाने में एफिडेविट में खर्च हो गया मजदूर का। ये दिखा रहे हैं कि बुनियाद कितना गरीबों का हिला दिया है वर्तमान केंद्र की सरकार ने। तो वहाँ से अब आए तो 4 महीना से बैंक ऑफ बड़ौदा दौड़ रहे हैं वो जीडी कॉलेज रोड में। अब वहाँ के जो प्रबंधक हैं वो कहते हैं चलिए वाजिब है कि मृत्यु प्रमाण पत्र तो उनको दे दिया गया। अंचल से और एसडीओ साहब के कोर्ट से आश्रित डिपेंडेंट सर्टिफिकेट भी दे दिया गया। अब उन्होंने कहा कि नहीं, अब जाहिर सी बात है कि कई लड़कियां थी उनकी शादी हो गई, कई बच्चे हैं जो बिहार से बाहर हैं, बेरोजगारी के शिकार हैं, या घर नहीं है इसलिए भी बाहर रहते हैं। अब उन सब को जमा करने के लिए उनको हज़ारों रुपये का खर्चा क्या बहुत ज़्यादा आ गया। अब उसके बाद भी जब 2-3 दिनों पहले इस्मत परवीन के पति शाहनवाज लरवारा वार्ड नंबर 3 ये मेरे साथ गए तो बैंक के अधिकारियों ने कहा कि नहीं, ये 2,000 रुपये का स्टंप लाइए और उस पर एक शपथ पत्र दीजिए, जबकि ऑलरेडी पहले से सब कुछ। इसी बुनियाद को लेकर के हम डीएम साहब के यहाँ गए, इससे पहले भी गए थे जो आप लोगों को हमने भेजा था। ये पोस्ट ऑफिस में भी कुछ लोगों की राशि टीडी किया हुआ था 5,000 की, उन महिलाओं के पहले से वहाँ खाता थे। ये सुहिर्द नगर के पोस्ट मास्टर साहब पहले खूब टहलाए, खूब बोले, और उसके बाद जब हमने वहाँ डीएम साहब से मिला तो उन्होंने डाक अधीक्षक दिलीप दास जी को फ़ोन करके कहा कि ये अच्छी बात नहीं है, गरीबों को क्यों परेशान करते। तो दिलीप दास जी ने कहा डीएम साहब को मेरे मौजूदगी में फ़ोन पर कि 100 रुपया भी अब कोई निकाल नहीं जाएगा तो उनको पैन कार्ड और आधार कार्ड देना पड़ेगा। लीजिए, ये 5,000 में अब अभी कुछ हमारे पंचायत के मजदूरों की राशि इसलिए वो नहीं दे रहे, उनके यहाँ एफडी जमा है, इसलिए नहीं दे रहे हैं कि वो पैन कार्ड नहीं है। फिर एक नया खाता खुलवाया, हमने कहा चलिए भाई खाता खुलवाइएगा, नियम है आपका कि उसी खाते में पैसा भेजिएगा। कैसे, तो पहले तो खाता खुला हुआ है इनका ऑलरेडी, और ये अपनी रकम जमा की हुई रकम आपसे मांग रहे हैं, कोई कर्ज नहीं आपसे मांग रहे हैं कि आपको कल ऑडिट में या कहीं कोई परेशानी हो। तो इस तरह से हम आप लोगों को कह सकते हैं कि देश में सरकारें बनती हैं या लोकतंत्र की दुहाई है, जमहूरियत की दुहाई है, लोकसभा, विधानसभा, राज्यसभा, विधान परिषद में गरीबों की आवाज़ इस वक्त बंद कर दी गई। हमको लगता है कि भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार ने एक ऐसा माहौल पैदा कर दिया है जिसमें कहीं कोई गरीबों के विकास कल्याण की चर्चा नहीं हुई, जिसके कारण भारत सरकार के तमाम अधिकारी बेलगाम हो गए। अच्छा, ये बताइए, मोदी जी की सरकार चल रही है, बीजेपी की सरकार चल रही है, तो इसमें कहा जाता है कि गरीबों के लिए वो एक वरदान साबित हुए हैं। कहते हैं कि बीजेपी वाले कहते हैं कि जो बच्चे जनधन खाता हम खुलवाए हैं वो गरीबों के खाता खुलवाए हैं। सोचिए, उस पर आप क्या कहते हैं? देखिए ना, आप ही हमको तो बताने ही वाले थे कि पिछले दिनों एक ऐसा माहौल बनाया गया, देश भर में गरीबों को बड़ा भरोसा हुआ कि नई सरकार आई है और ये बोलते हैं कि हम गरीबों के लिए करेंगे, तो सब ने जाके खाते खुलवाए जनधन के शायद महीने में कुछ आएगा। किसी ने कहा कि महीना में नहीं आया तो हो सकता है अब साल में आएगा, साल में नहीं आया तो अब 5 साल में आएगा। अब सारे 9 साल बीत गए और जब लोग मायूस हो गए, निराश हो गए भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार से, तो हमने देखा गरीब आदमी जब पहुँचे अपने बैंक में, अपनी जो थोड़ी बहुत पैसा इन्होंने जमा किया था
तो अब वहाँ इसको बैंक के मैनेजर साहब कहते हैं कि आपकी राशि ख़त्म हो गई। अपने अपने ही ख़त्म कैसे हो गया? डिलीट कोई मोबाइल है कि डिलीट हो गई? अरे खाता खुला, उसमें हमने मान के चलिए कि 100 रुपया ही रखा, तो ख़त्म क्या हो जाता है? ये कौन सा नियम बना दिया गया है कि अपने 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 अपने, अगर ऐसे पूरे देश में हुआ होगा, हुआ ही है, तो हम समझते हैं कि अरबों खरबों रुपया गरीबों की पैसा से अपनी ऐसी इस तरह दिल्ली में लोग कर रहे हैं। जब इनके पैसा को छीन रहे हैं, छीन करके नीरज मोदी कौन कौन मोदी को दे के भगा रहे हैं, यही है। तो यही न समझाया जाए, हम लोग यही न समझें। आज देखिए खाना बदोशी की हालत। कल परसों बिहार सरकार की तरफ से मेरे पंचायत में एक सर्वे करने के लिए आया कि इनके क्या साहब, हमारे कर्मचारी फ़ोन किए कि जल्दी से हमको बताइए कि यहाँ कितने लोग घर नहीं रहने के कारण प्रदेश में हैं। तो हमने दिया उनको डाटा कि लगभग इस 15,000 की आबादी में 5,000 लोग घर नहीं रहने की वजह से प्रदेश। ऐसा अगर एक गांव है तो पूरे प्रखंड का जो 25 पंचायत है उसको अगर 1,000 ही रख लीजिए। अगर जिला में रख लीजिए 7 विधानसभा है, 18 प्रखंड हैं। अगर और जगह छोटा छोटा प्रखंड है तो अगर उनका आप 10-10 ही रख लीजिए, तो पता चला कि ये लाखों आदमी बेघर हैं। और घर नहीं रहने की वजह से ये चेन्नई, कोलकाता, बम्बई, दिल्ली और वहाँ भीड़ लग गई। अब वहाँ के लोगों को परेशानी है, और यही आदमी देखिए ना कितनी परेशानी में है। हमको तो लगता ही नहीं है कि क्या सरकार बनती है और क्या बिगड़ती है। पूरे देश के जो सिटी स्टेट कहलाता है, तो वहाँ के गरीबों को, मज़दूरों के लिए, फेरी वालों के लिए लोकल ट्रेनें हैं, हर 10 मिनट में हैं। आराम से लोग जाते हैं, कम पैसे में जाते हैं, पास बना के जाते हैं। हमारे यहाँ के लोग जो फल वाले हैं, विक्रेता वाले हैं, जो फेरी वाले हैं, जो इस गांव से उस गांव या बरौनी से बेगूसराय आके मजदूरी, बलिया से, बखरी से, इनकी ट्रेन नहीं है लोकल, जिसके कारण ये भीड़ में कैसे जानवरों को जैसे लाद, उससे भी अब तो जानवर की कीमत हो गई, उसको लोग आराम से एसी वाले गाड़ी में ले जाते हैं। ये इंसान है, ये बेचारा है, ये महिला पुरुष दोनों को आप देखते होंगे, आप देखिएगा ट्रेनों में कि किस तरह से ये चढ़ते हैं, आधे गिरते हैं, आधे ज़ख्मी होते हैं, कुछ मर जाते हैं। अब फिर किसी भारत सरकार के मंत्री को आज तक ये नहीं लगा कि साहब ये भी एक कोई काम है। अब स्टेशन पर जाके देखिए, गर्मी का ज़माना है, ठंडा पानी के लिए लोग तरस रहे हैं, धूप में छाँव के लिए तरस रहे हैं। खाली माल छीनों वाली हालत है इस वक्त जो है मोदी जी की सरकार में। अभी एक स्कीम लॉन्च हुआ था पिछले साल, अधिकारियों ने भी उसको बुला दिया और प्रतिनिधियों ने भी बुला दिया। क्या चीज, कौन सा? एक स्कीम आई थी कि 60 साल के बाद 88 प्रकार के मजदूरों को 3,000 रुपये का जब तक वो जीवित रहेंगे उनको जीवन पेंशन मिलेगा। कौन लाए थे ये मोदी जी लाए। अब उस स्कीम में क्या है कि हर महीने 200 रुपया मजदूर जमा कीजिए। कब तक? अगर आप 20 साल के हैं तो 40 साल आप 200 रुपया जमा कीजिए। बताइए, पॉसिबल नहीं। इनके घर तो रोटी बनती नहीं है, साधारण नमक नहीं है। हमने उस समय मांग किया था और आज भी आपके चैनल के माध्यम से मांग करते हैं कि अगर केंद्र सरकार इस पर नज़र-ए-शानी नहीं करती
तो हम आदरणीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी से मांग करते हैं कि बिहार सरकार इस राशि को दे करके और उनको मुफ्त जो है पेंशन योजना में शामिल किया जाए, क्योंकि गरीबों की ऐसी आमदनी नहीं है। मनरेगा में आप 200 रुपया प्रतिदिन मजदूरी देते हैं और काम भी नहीं दिया। काम को इतना जटिल कर दिए गया है कि किसी भी पंचायत के कोई जनप्रतिनिधि उसको टच भी नहीं करना चाहते हैं। अच्छा, ये बताइए, अधिकारी लोग कहते हैं, बड़े बड़े अधिकारी लोग कहते हैं कि जो केंद्र की रुपया आता है वो बिहार सरकार खर्च नहीं कर पाती। ये आप इस पे आप क्या कहते हैं? ये बेबुनियाद की, जब तक वो साथ थे उस समय कहना चाहिए ना उनको। जब साथ में सरकार में थे, इस लालच में थे कि मायावती को जिस तरह उत्तर प्रदेश में हमने धोखा दे के और सदा के लिए उनको मिटा दिया, तो उसी तरह हम नीतीश कुमार को भी मिटा देंगे। तो नीतीश कुमार होशियार आदमी है, इन्होंने सरकार बनाने पर बहुत ज़्यादा जिनका जोर नहीं था, इनका सहयोग इसलिए बीजेपी को मिला था और इन्होंने साथ भारतीय जनता पार्टी को इसलिए दिया था कि कुछ वादे और मुआहदे हमारे साथ, हमारी पार्टी के साथ, हमारे नेता आदरणीय नीतीश कुमार जी के साथ था। और इन्होंने कहा था कि हम बिहार में दंगा फसाद के माहौल को जन्म दीजिएगा तो आपका साथ छोड़ देंगे। आप अगर बिहार में किसी तरह से धर्म के नाम पर लोगों को टकराना चाहिएगा तो हम आपके साथ नहीं रहेंगे। यानी विकास और कल्याण के मुद्दे पर हम लोग, हमारी पार्टी, हमारी सरकार ने बीजेपी को साथ दिया था और साथ लिया था। अब जिस दिन से इनको ये लगने लगा कि नीतीश कुमार ने मेरा साथ छोड़ दिया, हमको धकेल दिया, अब हम इसको जो है बिहार को बर्बाद कर दें। उनके नेता तो बयान भी देते हैं कि हम बिहार में आग लगा देंगे। तो भाई आग लगाने के लिए नेतागिरी तो है नहीं, सरकार बनी है, अब बनाइए। आप भी लोकतंत्र है, अगर जनता ने आपको पसंद कर लिया, हो सकता है, तो अब आप विकास का काम करेंगे, भाईचारगी को बरकरार करने का काम करेंगे, मोहब्बत से पेश आएंगे। तो आप तो हर जगह आपने हिंदू मुस्लिम, इनके पास और कोई पूंजी है? हमारे नेता तो कहते हैं कि झूठ बोलो, दंगा फसाद की बात करो। गरीबों के काम के लिए हम, चूँकि अल्पसंख्यक हैं इसलिए बोल रहे हैं, अल्पसंख्यकों को इस मुल्क में कोई दबा सकता है, इसलिए नहीं दबा सकता है कि ये विदेशी नहीं है, ये यहीं का कन्वर्टेड हिंदू परिवार से मुसलमान है। इसको पूरा यहाँ जो है ताकत है और अपने गरीब भाइयों का इनको सहयोग भी है। अब देखिए उनके नेताओं का नज़रिया। हमारे माननीय सांसद गिरिराज सिंह जब से आए हैं बेगूसराय में, कोई काम आप लोग सुना है कि ये किया वो किया? सिर्फ ये कि कहते हैं कि साहब हिंदू खतरे में है, तो आप उनको रोजगार दे दीजिए ना। हम आपके चैनल से ऐसे मानसिकता वाले हिंदुत्ववादी विचारधारा अगर सही मानों में आपका है तो आप उनको तो कम से कम सुविधा से लैस कर दीजिए। अभी जैसे रिफाइनरी में लोग रह रहे हैं, क्या हैं वो इंडिया के लोग हैं, और राजापुर सिंघौल में, उलाव में रहने वाले लोग क्या भारतीय हैं? कैसे दो तरह का निजाम, दो तरह के हॉस्पिटल। एक भी आदमी को अगर पूछिए आप जा कर के कि आयुष्मान कार्ड आपको है, तो बोलेगा नहीं है। आपने प्रचार प्रसार कर दिया इतना टीवी में कि गरीबों को बड़ी आशा जग गई, बड़ी उम्मीद हो गई कि मोदी जी की सरकार से लाभ मिलेगा। लेकिन जब ये लाभ लाने जाते हैं तो वहाँ से ये मायूस लौट जाते हैं। अब आप सपना मत देखिए मोदी जी, आपको इस देश की क्रांतिकारी जनता, ये बड़ा संघर्षशील जनता है, इसने अपने खून पसीने को बहा कर देश की आज़ादी हासिल किया है। ये किसी का नहीं मानता है। ये जब नहीं मानने पर उतर जाएगा तो किसी कीमत पर नहीं मानेगा। आपने बंगाल में कितनी मेहनत किया, कितने फसाद बर्पा किए, वहाँ की जनता ने जैसे खदेड़ दिया,
बिहार से भी आपको खदेड़ देगा और 40 का 40 सीट महागठबंधन के खाते में आएगा। इसलिए होश में आ जाए भारतीय जनता पार्टी के लोग। आपका वो लाठी और गोली की जो हंगामा आप कर रहे हैं, तो बिहार में आप देख लीजिए ना कि बिहार में कानून का राज है। अच्छा, ये बताइए, पिछले दिन पटना में जो एक धरना मार्च जो चला था, बीजेपी के द्वारा कहा जा रहा शांति मार्च निकाला गया था और उस पे लाठियां बरसा दी गई आपकी सरकार के द्वारा, तो क्या मतलब किस रूप में आप देखते हैं कि ये गलत? देखिए, ये जो हम लोगों ने भी आप लोगों के चैनल से देखा, मीडिया में देखा, अखबारों में देखा, तो आप खुद भी देखे होंगे कि जहाँ पर शांतिपूर्वक मार्च हो रहा था तो वहाँ पर रोड़े पत्थर कैसे नज़र आ रहे थे। वहाँ पर ये मिर्ची का जो है बुकनी कहते हैं उसको, या उसको पाउडर कहिए, हम लोग यहाँ अपने गांव घर में उसको बुकनी कह देते हैं, लेकिन पाउडर असल लफ्ज़ है। तो ये जो मिर्ची का पाउडर आप प्रशासन पर भेज दीजिए, ये गैरकानूनी नहीं है। और ऐसे विचारधारा के हमारे नेता आदरणीय नीतीश कुमार हैं कि शरीफ लोगों पर उन्होंने कभी कोई, बल्कि शरीफों का मान सम्मान इस प्रदेश में बढ़ाया गया, अपराधियों का मनोबल तोड़ा गया और हर बुराई को प्रदेश से दूर करने की तैयारी की गई। और लोगों की तरह मेरे नेता खाली बोलते नहीं हैं और जो बोल देते हैं वो करते हैं। इसलिए भारतीय जनता पार्टी का ये सब 2024 आगामी लोकसभा चुनाव के मद्देनज़र इनके पास कोई कहने को तो कोई चीज़ है नहीं। केंद्र सरकार की क्या उपलब्धि गिनाएंगे ये? जब जनता के बीच जाएंगे तो आँख में मुंह पर नकाब बांध करके इनको भाषण करना पड़ेगा। इन्होंने और इनके नेता ने तो पहले कह दिया कि हमने जो रोजगार के वादा किए, हमने जो महंगाई दूर करने के वादा किए, हमने जो गरीबों को जन धन से धनवान बनाने का वादा किया, हमने जो मजदूरों को अनाज देने का वादा किया, मजदूरों को मकान देने का वादा किया, मजदूरों को जो हमने स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में बढ़ाने का वादा किया था, वो सब मेरा जुमलेबाजी था। 15 लाख रुपया तो अब बोलने में हम लोगों को शर्म लगती है। कैसे उनके नेता रोजगार के लिए मार्च कर रहे थे, ये आश्चर्य की बात है। उनको तो शर्म आनी चाहिए। कहा गया है बीजेपी के द्वारा कि हम मार्च शिक्षकों के द्वारा निकाल गए थे, क्योंकि हाँ, शिक्षकों के लिए समर्थन, हाँ, क्योंकि शिक्षक बोले थे कि 10 लाख, जब तेजस्वी यादव जो थे हमारे बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने कहा था कि पहला कैबिनेट में अगर जब बैठक होगी तो पहला सिग्नेचर 10 लाख युवाओं को रोजगार देंगे, उसके पक्ष में था मार्च। लेकिन अभी तक तो कोई सरकार ने उस पर ये भाषण तो हम भी माननीय उप मुख्यमंत्री श्री तेजस्वी यादव जी का सुने थे। अब वो ये भी नहीं कह सकते हैं कि हम सरकार में नहीं हैं। इस मामले में इन लोगों को चाहिए कि अगर आगामी चुनाव 2024 के लोकसभा चुनाव में इनको कामयाब होना है तो अपने वादे पर इनको कायम रहना चाहिए। लेकिन अब कुछ लाचारी होगी, बीच बीच में केंद्र सरकार ज़बरदस्ती का इन पर FIR कर देता है। अब 4 सीट कभी कर देता है, कभी तीनों बाप बेटा माँ तीनों को ये कर देते हैं। तो इससे लगता है कि वो करना चाहते हैं लेकिन केंद्र सरकार बाधा बन रही है। पूरे देश में अभी देखिएगा, अब चुनाव के ज़माने आ रहे हैं तो जैसे बरसात के ज़माने में थोड़ी बहुत कहीं कहीं मेढक की आवाज़ शुरू हो जाती है। पूरे देश में अभी देखिएगा, अब चुनाव के ज़माने आ रहे हैं तो जैसे बरसात के ज़माने में थोड़ी बहुत कहीं कहीं मेढक की आवाज़ शुरू हो जाती है। सरकार की जो मनसा थी, उस मनसे पर बेगूसराय में कुछ पुलिस पदाधिकारी पानी फेरने में लगे हुए हैं और झूठी प्रशंसा
झूठे जो है वो क्या कहते हैं प्रोपेगेंडा करके अपना नाम रोशन कर रहे हैं। इधर 6 महीने से बेगूसराय में, सही बात है, जो सही रहेगा हम लोग आज ही हम लोग अपने नेताओं से जाके कह रहे हैं, लेकिन चूंकि सिस्टम कुछ ऐसा है कि तुरंत एसपी साहब का यहाँ से वहाँ तबादला हो जाना, तुरंत एक सिस्टम गलत है। और इस वक्त बेगूसराय में गरीबों को पुलिस प्रशासन से बहुत परेशानी हो रही है। जितने अच्छे हमारे जिला पदाधिकारी रोशन कुशवाहा हैं, अगर इतने अच्छे पदाधिकारी हमको पुलिस विभाग में भी मिल जाता तो हमको लगता है कि जिले की हालत अच्छी हो जाती। अजीब अजीब खेल चलता रहता है। कल परसों हमारे ही गांव में एक आदमी को आई जो है वो सिंघौल थाना से गिरफ्तार करके ले गया। अब पता चला कि साहब वारंटी था वो। अब फिर बाद में पता चला कि साहब वो बेल कराए हुआ था, लेकिन उसको वो कागज थाने को नहीं पहुंचाया गया था, और फिर वो रास्ते में छोड़ दिया। और कुछ बेगुनाह लोगों को यहाँ से मुकदमे में ऐसे लोग मुकदमा किए जिनका दिन रात चोरी चमारी में मतलब पेशा है, और उस मुकदमे में 307 दफ़ा लगा करके इसी गांव के बेगुनाहों को जेल में रखे हुए एसपी साहब। मैंने खुद उनसे अनुरोध किया, कई माननीय विधायक राजकुमार सिंह से, माननीय प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंह कुशवाहा से, लेकिन आज तक जांच में उनके अधिकारी नहीं आए। और एक प्रशिक्षु पुलिस उपाधीक्षक आई भी, चांदनी मैडम, तो गांव वाले से किसी से मुलाकात नहीं किए, सूचक परिवार से ही भेंट करके चली गई। चलिए, बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और नहीं, हम तो कुछ और कुछ रखना अच्छा, चाहेंगे। रखिए, बोलिए। इस वक्त पूरे देश में गरीबों के साथ हमदर्दाना माहौल नहीं है। सरकार के अधिकारी भी और प्रतिनिधि भी गरीबों को बीच चौराहे पर, बीच दरिया के बीच मझधार में छोड़ दिया। बेगूसराय में कम से कम 50,000 पसमानदा अल्पसंख्यक की महिलाएं अगर बीड़ी नहीं बनाएगी तो वो मर जाएगी। इनको पिछले कई दशकों से वाजिब मजदूरी नहीं दिया जाता है। इनकी मजदूरी सरकार ने 300 रुपये प्रति हज़ार रखा, अब मालिकान जो हैं वो 100 रुपये प्रति हज़ार दे रहे हैं। तो श्रम अधिनियम 1948 की धारा का खुला उल्लंघन हो रहा है, और इस पर श्रम अधीक्षक महोदय खामोश हाथ पर हाथ देकर बैठे हुए हैं। कल हमने इस मामले में भी जिला पदाधिकारी से अनुरोध किया है कि इनको मजदूरी दिलवाने का अभियान चलाई जाए, और इन मजदूरों को बिना शर्त प्रखंड विकास पदाधिकारियों से कहा जाए और प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारियों से कहा जाए जिले भर में कि इनका मुफ्त अनाज का राशन कार्ड जो है, या राशन कार्ड इनका अनिवार्य रूप से बने, ताकि भूखमरी के शिकार से बच सके। हमने कल उनको ये भी गुजारिश की है कि जिस तरह ज़िला में आप शांति समिति की त्योहारों में बैठक करते हैं, इसी प्रकार से जनप्रतिनिधियों के साथ विकास और कल्याण की योजनाएं क्यों बाधित होती हैं, तमाम जनप्रतिनिधियों के साथ बैठक हो। प्रखंड में, अंचल में आज आरटीपीएस काउंटर पर ऐसे व्यवस्था बनी हुई है, नियम इतने जटिल नियम बने हुए हैं, उनको आसान किया जाए। 76 वर्षों के बाद भी अगर लोकतंत्र का स्वाद, मज़ा अगर हमारे मुल्क के लोगों को नहीं आता है, तो इसका मतलब है कि ये फर्जी लोकतंत्र है, फर्जी हम लोग नेता हैं और फर्जी काम करने वाले हैं, और सिर्फ भावनात्मक वोट के ज़माने में लोगों को भावनात्मक हम उनका सहयोग ले लेते हैं। हम चाहते हैं कि जितने भी दल हैं
वो अपने काम को दिखा करके वोट मांगें, ज़्यादा परेशान न हों, ज़्यादा हवाई जहाज़ में पेट्रोल खर्च नहीं करें, अपनी बात को अपने पोस्टर, बैनर और हैंडबिल के माध्यम से देश की जनता को आगाह करें, अपनी उपलब्धि गिनाएं। तो हम समझते हैं इस वक्त पूरे देश में आदरणीय नीतीश कुमार का कोई नज़ीर, मिसाल, उपलब्धि गिनाने में नहीं हो सकता है। इन्होंने पैदाइश से लेके मरने तक के गरीबों की व्यवस्था की। अभी बिहार शताब्दी और संगठित कार्य क्षेत्र कामगार, शिल्पकार सामाजिक सुरक्षा योजना 2011 के तहत 30,000 रुपया गरीबों को उनकी मृत्यु के पश्चात उनके अनाथ बच्चों को, उनकी पत्नी, विधवा पत्नी को दिया जाता है। लेकिन इसके आवेदन ही श्रम अधीक्षक के कार्यालय में नहीं। हमने डीडीसी साहब श्री सुशांत जी से कहा कि जरा इन लोगों को कहिए कि गांव में जाकर के जागरूक करें। सभी मुखिया प्रतिनिधि, समिति प्रतिनिधि, जिला परिषद प्रतिनिधि, वार्ड प्रतिनिधियों को पत्र भेजकर इसकी जानकारी दी जाए। अच्छा, ये बताइए, कहते हैं कि जैसे हमदर्दी, कोई आते हैं हमदर्दी दिखा के चल जाते हैं, लेकिन हम चले जाते हैं, दर्द तो वहीं छोड़ के चले जाते हैं। ये प्रतिनिधि करते हैं या प्रशासन करते हैं या नेता लोग करते हैं? देखिए, तो अब गरीबों के प्रति हमदर्दी की वातावरण बनाने का माहौल शुरू हो गया। ऐसा क्यों है? हम आप सभी जब पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं तो गांव के बूथ लेवल पर जब हम अपने आदमी को चुनाव के लिए तैनात करते हैं तो विकास और कल्याण योजनाओं को लागू करने के लिए तैनात क्यों नहीं करते हैं? क्यों नहीं तैनात करते हैं कि वहाँ पर किसको वास्तविक रूप में घर नहीं है, कौन बीमार है, निजी क्लिनिक में कौन लुटा रहा है, कौन लूट रहा है। आज निजी क्लिनिक हो या सरकारी स्कूल हो, क्यों बंद पड़ा ये चल रहा है और सरकारी स्कूल में जो है लोग नहीं जा रहे हैं, अब प्राइवेट स्कूल में जाने की आतुर हैं। आपको ये भी समझ में नहीं आता है। देश की जनता को समझना पड़ेगा कि देश के जितने भी रहनुमा हैं उनके बेटे बेटियां रूस, अमेरिका, जापान, लंदन और मुल्क के सबसे बेहतरीन स्कूल, कॉलेज, डीएवी, डॉन बॉस्को और न जाने कौन कौन सी स्कूल है, बड़े बड़े अधिकारियों, नेताओं की पैरवी उनके लिए हो रही है। कहते हैं ना उर्दू में कि अहले ज़र हो तो उन्हें सब सलाम करते हैं और उनके कामों के लिए जान लगा देते हैं। अब अभी के बाद जो लोग आएंगे वो एकाएक नमूदार होंगे कि मैं इतना बड़ा नेता हूँ, मैं इतना बड़ा शुभचिंतक हूँ, और हम दर्द बन के आएंगे और दर्द उसी गांव में, उसी समाज में छोड़ देंगे और हम लेके पटना और दिल्ली भाग जाएंगे। हम चाहते हैं कि लोग आएं। बहुत अच्छी बात है, आप बड़े कमाल के आदमी हैं, आप बड़े सखी हैं, आप बड़े धनी हैं, आप बड़े दानी हैं, आप बड़े गरीबों की मदद करने वाले हैं, तो हर रोज़ करिए ना। चुनाव के ज़माने में क्यों आपको गरीब याद आता है? चूँकि 5 साल में ये धनवान होने वाला है। अब एक दिन के लिए जब तक बटन पर हाथ गरीब आदमी नहीं रखेगा उस समय तक अब ये धनवान हो गया। तो इनके धन को नेताओं द्वारा जैसे हाईजैक किया जाता है ना, किसी को किडनैप कर लिया जाता, अपहरण कर लिया जाता है कि पहले मेरे इतने पैसे दोगे तब तुम्हारे बेटा को छोड़ेंगे। अब ये हाईजैक करने आएंगे हवाई जहाज। इसलिए बिहार के एक एक आदमी से अनुरोध है कि बिहारियों को जिस तरह दिल्ली में लगभग हजारों ट्रेडों के, फैक्ट्रियों के मालिक भद्दी भद्दी मैं जाता हूँ अपने भाई बहनों से मिलने, गरीबों से, मजदूरों से, तो मेरे सामने में वहाँ मालिक जो है इनको बुरी बुरी गाली बकता है। इनको 18 घंटे खटवाया जाता है, रहने के लिए पशु खटाल जैसा इनकी व्यवस्था है, खाने पीने के लिए उनकी पशु जैसी व्यवस्था है। पर
प्रमुख हैं, उप प्रमुख हैं और समिति हैं, मुखिया जी हैं और वार्ड हैं, अब फिर भी समस्या ज्यों की त्यों पड़ी हुई है, फिर भी जटिल समस्याओं के निदान नहीं हो रहे हैं। पता चला कि गरीबों के प्रति हमको दर्द नहीं है, उसकी चिंता हमने नहीं किया। चिंता सिर्फ ये किया कि हम हर रोज़ सम्मानित हो जाएं, मुझे लोग फूल माला, गुलदस्ता और चादर और मिठाई और आने चले आवे। गरीबों को कब गुलदस्ता दिया जाएगा? इनके बच्चों की पढ़ने लिखने की व्यवस्था, अभी मेरे पंचायत में प्राइमरी स्कूल में 1000 बच्चे हैं और मुश्किल से वो 1 कट्ठे ज़मीन में वो स्कूल चल रहा है। ये नीचे ऊपर जैसे दुकानों में बोरे रखे जाते हैं और बड़े बड़े, देखिए एक दर्द है, एक दिल में आरजू है, तमन्ना है कि ऐसी सरकार रहे और गरीबों का काम हो। एक बचपन से, चूँकि मैं पहले बीड़ी मजदूर था शुद्ध रूप से, आई एम एंड जो अभी मेरी वाइफ महजबी बेगम इस पंचायत की बड़ी भारी वोट से मुखिया में जीती हैं, वो भी और मेरे फादर भी, मैं ऑल सो फैमिलीज, फादर मदर एंड नियरेस्ट रिलेशनशिप, सो माई मेकिंग फ्रॉम बीड़ी वर्कर्स, सभी हम लोग बीड़ी मजदूर थे। लेकिन मेरे पिता के उस समय की चाहत थी कि मेरे बच्चे पढ़ें लिखें, कुछ कम खाएंगे, और कुछ ज़मीन जायदाद थी उन्होंने बेच के उन्होंने पढ़ाने में रुचि रखा। अभी गरीब आदमी को पढ़ाने में लगता है सरकार का जो अमला चलता है, खिचड़ी लेके, स्कॉलरशिप का हल्ला, ड्रेस का हल्ला, साइकिल का हल्ला, उसमें कुछ लोगों ने पढ़ना शुरू किया। इस मसले पर भी हमने डीएम साहब से कहा है कि इसको ज़रा हम लोगों से दिखवा लीजिए। जो उर्दू दां आपके सरकार के मुलाजिम हैं, तो अल्पसंख्यक समाज की जब सूची आए, लिस्ट आए, तो आप उसको ज़रा उनसे चेक करवा लीजिए। ये नरगिस और फरगिस हो जाता है, ये कौसर ढौसर हो जाता है, ये हन्नान ढन्नान हो जाता है, ये मन्नान शैतान हो जाता है। गरीबों की मदद करते हैं, दिखा देना वो अपनी मदद तो दिखती है। आज हमने गांव में 500 बीड़ी मजदूरों का घर बनवाया, वो UPA 2 सरकार की देन थी, धरल्ले से इन्होंने भेजा। उस वक्त जितने पैसे आए गरीबों के लिए, ठीक 9 साल में उतना पैसा छीन लिया भारत सरकार। जदयू के प्रदेश महासचिव जी थे, इनसे बातचीत की है। इन्होंने बहुत ही गरीब मजदूर तबके के लोग के लिए बहुत ही आवाज़ उठाते हैं, क्योंकि अल्पसंख्यक का कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं है। कोई भी, चाहे बेगूसराय हो, चाहे बिहार में हो, कोई भी नेता ऐसा नहीं है जो कि मजदूर का और सबसे बड़ी बात यह है कि अल्पसंख्यक का कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं। उसका जो मजदूर याना इतना होता है, जो मजदूर का जो मेन उसका जो पेमेंट होना चाहिए वो नहीं मिल पाता है। तो इनके द्वारा बहुत ही प्रयास के द्वारा किया जाता है कि इनको जो सही हक है, जो इनका सही मजदूर जो मजदूरी करते हैं उनका हक मिले, और इनकी आवाज़, सबसे बड़ी बात यही है कि ये आवाज़ उठाते हैं। बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए, आप लोग भी धन्यवाद के पात्र ही हैं। आप ऐसे अभी कम बहुत लोग हैं जर्नलिज्म में कि जिनको ये पता चला जब से आपको कि डॉक्टर एहतिशामुल हक अंसारी गरीबों की आवाज़ बनना चाहते हैं, बनते हैं। बहुत सारे काम इन्होंने कल्याण के, विकास के करवाए हैं। काफ़ी बाधा, दिक्कत और परेशानी के बाद भी कराते रहते हैं, अधिकारियों से धक्के खा करके मिलते रहते हैं। तो मैं आप लोगों को भी धन्यवाद देता हूं और आपका शुक्रिया अदा करता हूं।